खालिके कुल ने आपको मालिके कुल बना दिया। खालिके कुल ने आपको मालिके कुल बना दिया और दोनों जहां हैं आपके कब्जा और इख्तियार में। तो अल्लाह ताला का इरशाद गिरामी है कि ए महबूब, बेशक हमने तुमको खैर कसीर अता फरमाया। ए महबूब, तुम्हें हाजतमंद पाया और गनी कर दिया। तो आका को अल्लाह ताला ने अपने खजाने अता फरमा के गनी कर दिया और आपको कासिमुन बना दिया, यानी कि तकसीम करने वाला बना दिया। मंगता तो है मंगता, कोई शाहों में दिखा दो जिसको मेरी सरकार से टुकड़ा ना मिला हो। आता है फकीरों पे उन्हें प्यार कुछ ऐसा, खुद ही भीख दे और खुद ही कहे कि मंगते का भला।